हेलो गाइज, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग में आप सभी का स्वागत है। तो आप लोग को लेकर चलते हैं सासाराम में तुतला भवानी। तो तुतला भवानी में आप लोग को दिखाएंगे वाटरफॉल है और देवी जी का हम लोग दर्शन करने वाले हैं। तो आप लोग को भी दर्शन कराएंगे, तो आप लोग हमारे ब्लॉग में बने रहिए। और चलिए ले चलते हैं तुतला भवानी के लिए। तो आप लोग हमारे ब्लॉग में बने रहिएगा, तो आप लोग को वहाँ का नज़ारा दिखाएंगे और आप लोग देखिएगा।
तो गाइज हम लोग लौट रहे हैं अपने घर के लिए। आप लोग को वीडियो कैसा लगा तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट कीजिए कैसा लगा हम लोग का वीडियो। तो मिलते हैं अगले वीडियो में।